जी बिल्कुल, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक पर जो हर बदलते हुए मौसम के साथ हर शख्स को, बूढ़ा, बच्चा, जवान, मर्द, औरत, हर उम्र के हर मर्द को, हर शख्स को, हर औरत को बड़ी बेरहमी के साथ टच करता है। और वो कौन सा मर्ज है? वो है खांसी, नजला और जुकाम। बिल्कुल, ये सर्द हवा, सडन मौसम का चेंज हो जाना और फिर गला खराब, नाक बंद और थोड़ी थोड़ी थकन का महसूस होना। और फिर अक्सर हम सोचते हैं कि ये सिर्फ एक छोटी सी मर्ज है, छोटी सी प्रॉब्लम है, लेकिन ये हमारे डेली के मूड को फ्लिप कर सकती है। खुशी की बात ये है कि ये एक नॉर्मल मर्ज है और ये हर किसी को कभी ना कभी तो होता ही है। नजला और जुकाम का कॉम्बिनेशन थोड़ा इरिटेटिंग हो सकता है, जैसे छींके आना, आंखों में पानी आना और नाक बंद। और खांसी ये अक्सर रात को ज्यादा तंग करती है, जैसे नींद भी छोड़कर भाग गई हो। और कभी कभी ये सिम्टम्स इतने जिद्दी होते हैं, लगता है कब खत्म होगी, कितनी देर में जान छूटेगी, और बहुत सारी जिंदगी के मामलात अपने बंद होकर रह जाते हैं। और ये छोटे छोटे सिम्टम्स आपको बताते हैं कि आपकी बॉडी को भी रेस्ट चाहिए, आपको भी आराम की जरूरत है। कभी कभी बॉडी को रेस्ट भी दे देना चाहिए। और सबसे आखिर में आपको बताते चलें कि परेशानी की बात नहीं, ये अलामत ज्यादा देर नहीं रहती है, ये 1 से 2 हफ्तों में नॉर्मली खुद ब खुद ठीक हो जाती है। और इसको अपने घर में होम रेमेडी के साथ हम बड़े अच्छे तरीके के साथ काढ़ा बनाकर, बगैर किसी स्टेरॉइड केमिकल वाली चीजें खाने से, हम देसी तरीके से एक आयुर्वेदिक तरीके के साथ हम इसको प्रॉपर ठीक कर सकते हैं और इस इरिटेटेड और तंग करने वाली इस खांसी, नजला, जुकाम और नाक बंद से निजात हासिल कर सकते। तो आइए हम आपको बताते हैं जी। तो अज्जा लिख लें: 1 गिलास पानी, 1 अदरक का टुकड़ा, 3 काली मिर्च, 1 चुटकी सुंठ, खुश्क अदरक भी बोलते हैं, जंजबील बोलते हैं जिसे, 2 लौंग। इनको अच्छी तरह थोड़ा सा दबा लें किसी चीज के साथ, नहीं तो आप इसको ऐसे ही पानी में डाल दें, इसको हल्का उबाल आने दें। जब ये आधा कप रह जाए, आधा गिलास रह जाए, तो आप इसको उतारें और इसमें हस्बे जायका 1 से 2 चम्मच खालिस शहद के डालें और सर्दी को भी इंजॉय करें और अपनी खांसी, नजला, जुकाम को भी इंजॉय करते हुए बाय बाय बोलें। और इसी के साथ हम भी आपको बाय बाय करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ इंशाल्लाह। हमारे चैनल पर आपको नई से नई वीडियो, होम रेमेडीज और बहुत ही अच्छे और आसान घरेलू नुस्खे, इसलिए हमारे चैनल पर नए आने वाले मुअज़्ज़ज़ हज़रात को गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, ताकि हर आने वाली अच्छी वीडियो आप तक पहुंच सके और आप अपनी और अपने प्यारों की सेहत का अच्छी तरह से ख्याल रख सकें।